हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल द इलेक्ट्रिकल एक्सपेरिमेंट में। फ्रेंड्स, आज अपन 2A स्विच से सी टेस्ट लैंप बनाएंगे, जिसके लिए मैंने एक 2A स्विच और एक 2 पिन सॉकेट बोर्ड में कनेक्ट कर रखे हैं, जिसके अपन वायरिंग करेंगे। 2A स्विच में अपने पास यह 3 टर्मिनल है और 2 पिन सॉकेट में 2 टर्मिनल है। चलो फ्रेंड्स, जब वायरिंग करते हैं, वायरिंग करने के लिए सबसे पहले एक वायर का टुकड़ा लेंगे और 2A स्विच के नीचे वाला टर्मिनल और अपने 2 पिन सॉकेट का नीचे वाला टर्मिनल को आपस में कनेक्ट कर देंगे। सॉकेट का नीचे वाला टर्मिनल और 2A स्विच के नीचे वाला टर्मिनल को आपस में कनेक्ट कर देंगे। फ्रेंड, इसके बाद में अपन 2A स्विच का ऊपर वाले टर्मिनल और 2 पिन सॉकेट का ऊपर वाले टर्मिनल को आपस में कनेक्ट कर देंगे। दूसरा वायर का टुकड़ा लेंगे और 2A स्विच का ऊपर वाला टर्मिनल और सॉकेट का ऊपर वाला टर्मिनल को आपस में कनेक्ट कर देंगे। फ्रेंड, इस प्रकार की वायरिंग में 2A स्विच के एक टर्मिनल को सॉकेट के एक टर्मिनल से और ऊपर वाले टर्मिनल को ऊपर वाले टर्मिनल से आपस में कनेक्ट कर देंगे। फ्रेंड, इसके बाद में अपन ये बल्ब होल्डर लेंगे। सबसे पहले बल्ब होल्डर की कैनोपी को अलग कर लेते हैं और इसमें 2 टर्मिनल है। एक अपना पेज के लिए यूज होगा, दूसरा न्यूट्रल के लिए यूज होगा। पेज सप्लाई अपने स्विच के द्वारा मिल जाएगी। सबसे पहले बल्ब होल्डर के एक टर्मिनल पर वायर कनेक्ट कर सॉकेट के एक टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे, यानी सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। बल्ब होल्डर के एक टर्मिनल पर वायर कनेक्ट कर सीधा अपन सॉकेट पे ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। ये कैनोपी को वापस क्लोज कर देते हैं और इस वायर को अपन इस सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। सॉकेट का ऊपर वाला टर्मिनल ऑलरेडी 2A स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट है और इसी के साथ अपन बल्ब होल्डर का कनेक्शन कर देते हैं। फ्रेंड, इसके बाद में ये अपना है इनपुट फेज सप्लाई का वायर। इनपुट फेज सप्लाई वाले वायर को अपन 2A स्विच के बीच वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। इनपुट फेज सप्लाई वाले वायर को 2A स्विच के बीच वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे और ये वायर अपना इनपुट न्यूट्रल सप्लाई का है। इनपुट न्यूट्रल सप्लाई वाले वायर को अपन बल्ब होल्डर के बचे हुए टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। एक टर्मिनल पर तो अपन ने सॉकेट से कनेक्ट कर दिया और ये दूसरे को अपन इनपुट न्यूट्रल सप्लाई वाला वायर को कनेक्ट कर देंगे। बल्ब होल्डर पे एक पे अपना इनपुट न्यूट्रल सप्लाई का वायर कनेक्ट हो गया और एक पे अपना ये फेज सप्लाई के लिए वायर कनेक्ट हो गया, जो अपने सॉकेट पे कनेक्ट है और सॉकेट से स्विच से कनेक्ट है। इसके बाद हम कैनोपी को क्लोज कर देते हैं और ये अपनी वायरिंग कंप्लीट हो गई है। सबसे पहले इनपुट फेज सप्लाई वाला वायर 2A स्विच के बीच वाले टर्मिनल पर कनेक्ट हुआ और 2A स्विच का नीचे वाला टर्मिनल सॉकेट के नीचे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट हो गया और 2A स्विच का ऊपर वाला टर्मिनल सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट हो गया और यहीं से अपना लाइट को सप्लाई मिल गई और इसके एक टर्मिनल को दूसरे टर्मिनल पर इनपुट न्यूट्रल सप्लाई का वायर कनेक्ट हो गया। इसके बाद में बल्ब होल्डर में बल्ब कनेक्ट कर अपने सर्किट को सीधा करके सप्लाई देकर चेक करते हैं कि अपना सर्किट किस प्रकार कार्य कर रहा है। फ्रेंड, इस पोजीशन में अपनी लाइट ऑफ है भी और अपना 2A स्विच भी ऑफ पोजीशन में है। सबसे पहले अपन 2 वायर के टुकड़े लेंगे और दोनों वायरों को सॉकेट के टर्मिनलों पर कनेक्ट कर आपस में शॉर्ट करेंगे।
ये देखो फ्रेंड, शॉर्ट करने पर अपना बल्ब जल रहा है, यानी अभी ये बल्ब अपना सीरीज टेस्ट लैंप का कार्य कर रहा है। सॉकेट के दोनों टर्मिनलों पर वायर कनेक्ट कर दोनों वायरों की दोनों प्रोब को शॉर्ट करने पर अपना बल्ब जल रहा है। तो ये अभी बल्ब अपना सीरीज टेस्ट लैंप का कार्य कर रहा है। और अभी स्विच को अपन चालू करेंगे तो ये अपना बल्ब रेगुलर जल रहा है। फ्रेंड्स, इस प्रकार अपन एक ही स्विच और एक ही लाइट से अपन सीरीज टेस्ट लैंप का भी कार्य कर सकते हैं, और यदि लाइट को रेगुलर जलाना हो तो वहाँ पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अलग से अपन को स्विच और लाइट नहीं लगाना पड़ेगा। ये देखो, स्विच को ऑन करके अपन लाइट को रेगुलर जला सकते हैं, और देखो अभी स्विच को चालू किया तो लाइट रेगुलर जल रही है, और अभी दोनों वायरों को प्रोब को शॉर्ट करने पर लाइट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। और स्विच को ऑफ करेंगे तो ये फिर सीरीज टेस्ट लैंप का कार्य करेगा। ये देखो, अभी स्विच को ऑफ किया, अब प्रोब को शॉर्ट करने पर अपना ये अपने बल्ब सीरीज टेस्ट लैंप का कार्य कर रहा है। इस प्रकार अपन एक स्विच और एक ही लाइट से अपन सीरीज टेस्ट लैंप का भी कार्य कर सकते हैं, और लाइट को यदि रेगुलर जलाना की आवश्यकता हो तो वहाँ पर भी यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक्स फ्रेंड।